प्यारे बच्चों देखो एप्पल। एप्पल को हिंदी में सेब कहते हैं। यह लाल और स्वादिष्ट फल होता है। ये है सेब। प्यारे बच्चों देखो बनाना। बनाना को हिंदी में केला कहते हैं। यह पीला और मीठा होता है। ये है केला। प्यारे बच्चों देखो मैंगो। मैंगो को हिंदी में आम कहते हैं। यह फलों का राजा कहलाता है। ये है आम। प्यारे बच्चों देखो ऑरेंज। ऑरेंज को हिंदी में संतरा कहते हैं। यह खट्टा मीठा होता है। ये है प्यारे बच्चों देखो ग्रेप्स। ग्रेप्स को हिंदी में अंगूर कहते हैं। ये छोटे छोटे और मीठे होते हैं। ये है अंगूर। प्यारे बच्चों देखो पाइनएप्पल। पाइनएप्पल को हिंदी में अनानास कहते हैं। ये खट्टा मीठा फल होता है। ये है अनानास। प्यारे बच्चों देखो पपाया। पपाया को हिंदी में पपीता कहते हैं। ये सेहत के लिए अच्छा होता है। ये है पपीता। प्यारे बच्चों देखो वाटरमेलन। वाटरमेलन को हिंदी में तरबूज कहते हैं। ये गर्मी में ठंडक देता है। ये है तरबूज। प्यारे बच्चों देखो ग्वावा। ग्वावा को हिंदी में अमरूद कहते हैं। ये हरा और स्वादिष्ट होता है। ये है अमरूद। प्यारे बच्चों देखो पोमेग्रेनेट। पोमेग्रेनेट को हिंदी में अनार कहते हैं। इसमें लाल दाने होते हैं। ये है अनार। प्यारे बच्चों देखो स्ट्रॉबेरी। स्ट्रॉबेरी को हिंदी में स्ट्रॉबेरी कहते हैं। यह लाल और मीठा होता है। ये है स्ट्रॉबेरी। प्यारे बच्चों देखो चेरी। चेरी को हिंदी में चेरी कहते हैं। ये छोटा और लाल होता है। ये है चेरी। प्यारे बच्चों देखो कीवी। कीवी को हिंदी में कीवी कहते हैं। ये हरा और खट्टा मीठा होता है। ये है कीवी। प्यारे बच्चों देखो कोकोनट। कोकोनट को हिंदी में नारियल कहते हैं। इसमें पानी और गूदा होता है। ये है नारियल। प्यारे बच्चों देखो लीची। लीची को हिंदी में लीची कहते हैं। ये मीठा और रसदार होता है। ये है लीची। प्यारे बच्चों देखो पैर। पैर को हिंदी में नाशपाती कहते हैं। ये मुलायम और मीठा होता है। ये है नाशपाती। प्यारे बच्चों देखो प्लम। प्लम को हिंदी में आलू बुखारा कहते हैं। ये खट्टा मीठा होता है। ये है आलू बुखारा। प्यारे बच्चों देखो पीच। पीच को हिंदी में आड़ू कहते हैं। ये मुलायम और रसदार होता है। ये है आड़ू। प्यारे बच्चों देखो ड्रैगन फ्रूट। ड्रैगन फ्रूट को हिंदी में ड्रैगन फ्रूट कहते हैं। ये देखने में बहुत अलग होता है। ये है ड्रैगन फ्रूट। प्यारे बच्चों देखो ब्लूबेरी। ब्लूबेरी को हिंदी में ब्लूबेरी कहते हैं। ये छोटा और मीठा होता है। ये है ब्लूबेरी। बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।